दोस्तों, एक गांव में एक बकरी और एक शेर रहते थे। दोनों के बीच गहरी दोस्ती थी और वे मजे से अपना जीवन बिता रहे थे। तभी एक आदमी चुपके से आता है और धोखे से उस बकरी को कसाई के हाथों बेच देता है। कसाई बकरी को बाजार ले जाता है और जैसे ही उसे काटने वाला होता है, अचानक बकरी का दोस्त शेर वहां आ जाता है। शेर को देखते ही कसाई डरकर भाग जाता है और शेर अपनी दोस्त बकरी को बचा लेता है। इस तरह उनकी दोस्ती अमर हो जाती है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।